ये देखो बगल में कुत्ते पालते हैं, कुत्ते वाले हैं, और कितना रोज़ ऐसे शोर मचाते हैं, रोज़ ऐसे कुत्ते भौंकते हैं इनके दिन रात। अब ये देखो कॉलोनी कितनी गंदी है, रहने लायक है ये कॉलोनी? कोई इंसान रह नहीं सकता यहाँ, पढ़ नहीं सकते बच्चे। इससे बड़ी हैरानी की बात है कि यहाँ पर लोग इतने रहते हैं और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनको बुरा नहीं लगता ये शोर कुत्तों का। देखो कितनी बुरी तरह आवाज़ आ रही है कुत्ते की। कुत्तों का बिजनेस करते हैं, पालते हैं, पता नहीं कितने कुत्ते यहाँ पे। इनके घर पे कोने में मकान है ये, और कितनी गंदी आवाज़ लग रही है। इनको कोई डर नहीं है, कोई शर्म नहीं है कि ये पड़ोस में शोर मचा रहे हैं या कि किसी को परेशानी होगी, कोई फ़र्क नहीं, इनको कोई चिंता नहीं है। इसलिए कोई भी डिपार्टमेंट या कोई भी संबंधित विभाग इसको वीडियो को देख रहा है तो कृपया इनके खिलाफ़ एक्शन लें। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ, ये गली, ये मोहल्ला कितना गंदा है। देखो कितनी बुरी तरह से कुत्ता भौंक रहा है लगातार। और ये भौंकवाते हैं कोने में कुत्ते वाले, कुत्ते पालते हैं, कुत्तों का बिजनेस करते हैं। देखो पूरी गली में यहाँ पे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये गली रहने लायक नहीं है किसी इंसान के लिए। ये ऐसी शोर रहता है सुबह शाम रात। इसलिए कोई भी संबंधित विभाग डिपार्टमेंट से देख रहे तो कृपया इनके खिलाफ़ एक्शन लिया जाए, सख्त कार्रवाई हो।